today's topic will be cold, cough and flu in babies. Hello everyone, this is रौनक अग्रवाल, a baby health care expert from Divine Mom. स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल में और रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। देखिए होता क्या है, कोल्ड होता है वो एक दूसरे से फैलता है। उसके कई रीज़न्स होते हैं फैलने के। हवा से भी फैल सकता है, टच से भी फैल सकता है। अगर आपके बच्चे ने कहीं इन्फेक्टेड कोई एरिया है उसमें हाथ लगा लिया और उसको हाथों से मुंह पे या कहीं पे भी, तो उस वजह से भी ये इन्फेक्शन फैल सकता है। बच्चे जो छोटे होते हैं वो बोल नहीं पाते, तो वो कुछ ऐसे साइन और ऐसे सिम्टम्स देने लग जाते हैं जिससे हमें पता लग जाता है कि बच्चों को ये प्रॉब्लम हो रही है। छोटे बच्चे होते हैं, उन्हें हल्की हल्की खांसी स्टार्ट हो जाती है, वो थोड़े चिड़चिड़े हो जाते हैं, खाना नहीं खाना पसंद करते, उनके नाक बहने लग जाती है या फिर नाक बंद हो जाती है, या फिर वो अच्छे से सो नहीं पा रहे हो, उनका टेम्परेचर हाई हो जाता है, 101 डिग्री तक आ जाता है, तो आप समझ जाइए कि बच्चे को ये प्रॉब्लम हो रही है, उसे अब खांसी जुकाम खांसी होने वाला है। देखिए, मैं जो रेमेडीज़ और मैं जो ट्रीटमेंट बता रही हूँ वो अलग अलग एज के अकॉर्डिंग है, अलग अलग मंथ के अकॉर्डिंग है। तो अप टू जो 6 मंथ है, स्पेशली 0 to 3 मंथ्स हैं, उनके लिए कोई रेमेडीज़ नहीं होती है। उनको क्या तो आप डॉक्टर के दिखाइए या फिर आप उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट करवाइए और आप डॉक्टर से दिखा के आप उनको ट्रीटमेंट दे सकते हैं, पैरासीटामोल दे सकते हैं, सलाइन ड्रॉप भी आप उनको बच्चे इतनी एज के बच्चों को आप डॉक्टर से पूछ के ही दे। बस ये कर सकते हैं आप। उन्हें ब्रेस्ट फीडिंग कंटिन्यू रखिए, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट करने दें और उन्हें एक अच्छी फॉर्म में, अच्छी पोजीशन में उन्हें सुलाइए। एलिवेटेड फॉर्म बोलते हैं इसको। आप इस पोजीशन में अगर सुलाएंगे बच्चे को तो बच्चा अच्छे से सांस ले पाएगा। अब मैं आपको ऐसी रेमेडीज़ बताने वाली हूँ जो अबव 6 मंथ है। 6 मंथ से पहले छोटे बच्चों के लिए कोई भी रेमेडीज़ नहीं है। मैं अगेन ये बता रही हूँ, 6 मंथ के ऊपर जो है उनको आप दे सकते हैं। जो घरेलू उपचार हैं वो उनके लिए अच्छा रहेगा। और मैंने ये मेरे एक्सपीरियंस से मैंने ये मेरा वीडियो बना रही हूँ मैं, क्योंकि मेरी बेटी अब 3.25 साल की है और मैं अभी तक भी उसके लिए सबसे पहले होम रेमेडीज़ ही यूज़ करती हूँ और 80-90% वो होम रेमेडीज़ से ही ठीक हो जाती है। मेरा फर्स्ट टिप रहेगा ब्रेस्ट फीडिंग। देखिए, ब्रेस्ट फीडिंग अपने आप में ही बहुत बड़ी रेमेडी है। इसमें इतनी एंटीबॉडीज़ होती हैं कि जिससे आपका बच्चा किसी भी इन्फेक्शन से आराम से लड़ सकता है। आपका बच्चा सॉलिड पे ही क्यों ना हो, लेकिन आपको ब्रेस्ट फीडिंग का कोई भी सेशन मिस नहीं करना है। उससे ज़्यादा से ज़्यादा ब्रेस्ट फीडिंग करवाइए। मेरा नेक्स्ट टिप रहेगा, आप गार्लिक और अजवाइन की पाउच बना सकते हैं। गार्लिक अजवाइन पाउच को बनाने के लिए आप क्या कीजिए, 3-4 लहसुन की कलियां ले लीजिए और 2 चम्मच अजवाइन ले लीजिए। इनको आप अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लीजिए एक पैन में और उनका एक पाउच बना सकते हैं। उस पाउच को आपको करना क्या है, बच्चे के पिलो के पास रख सकते हैं और अगर आपका बच्चा कॉट मिस होता है तो आप उसके पास रख सकते हैं। आप उसे एक वार्म पैड के जैसे भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपने उसको अच्छे से कंप्रेस कर दिया चेस्ट पे, बैक पे, उसके हाथों में, और जब वो ठंडा हो जाए तो उसके पैरों में ऐसे उसको रब कर दिया। तो ये बहुत अच्छा है, बहुत नेचुरल और हर्बल है ये रेमेडी। ये बच्चों के लिए मतलब इतना कारगर है, मैं अभी तक भी बना के रखती हूँ मेरी बेटी के लिए। एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती है जो किसी भी बैक्टीरिया को भगा देती है, तो आप ये कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप रहेगा मेरा, आप लेमन वाटर दे सकते हैं बच्चे को। लेमन वाटर विटामिन सी होता है, ये भी इन्फेक्शन को लड़ने में बहुत मदद करता है, तो आप लेमन वाटर दे सकते हैं और आप टेस्ट के लिए थोड़ा सा उसमें हनी डाल सकते हैं। वार्म, थोड़ा सा वाटर जो हो वो लूक वार्म हो, ज़्यादा गर्म नहीं हो, ज़्यादा ठंडा भी नहीं हो, गुनगुने पानी में आप बच्चों को ये दे सकते हैं। नेक्स्ट आप कर सकते हैं, बच्चों को सलाइन ड्रॉप डाल सकते हैं। बच्चे के जो नेज़ल पेसल्स होती है बहुत छोटी होती है, तो वो म्यूकस को कैसे बाहर निकाले ये उनको आता नहीं है, तो आप अच्छे से सलाइन ड्रॉप का यूज़ कर सकते हैं। पहले आपने लेफ़्ट में डाला और फिर आप राइट में डालेंगे, तो बच्चों का म्यूकस होगा वो सॉफ्ट हो जाएगा, क्या तो वो बाहर आ जाएगा या फिर वो गले के निकल जाएगा। आपको एक रेमेडी बहुत ही यूज़फुल लगेगी ये। आप एक ह्यूमिडिफायर या स्टीमर यूज़ कर सकते हैं अपने रूम के लिए। आप रूम चारों तरफ से बंद कर दीजिए और एक अच्छा ह्यूमिडिफायर स्टार्ट कर दीजिए, जिससे जो रूम है वो वार्म रहेगा और वो जो ड्राई एयर है वो एक अच्छा सा मतलब मॉइस्चर आ जाता है एयर में, जिससे बच्चे की स्किन भी बहुत हाइड्रेट रहती है और बच्चे को एक अलग सा मॉइस्चर मिलता है। तो ये ह्यूमिडिफायर
बहुत अच्छा ऑप्शन है बच्चे को हाइड्रेट करने के लिए। अब हम कुछ ऐसे टिप्स देखेंगे जिससे ये इन्फेक्शन को बच्चों में जाने से रोका जाए, मतलब हम मिनिमाइज़ कर सकें, क्योंकि बच्चे हैं वो ऑलरेडी डेवलपिंग, उनका इम्यून सिस्टम डेवलप हो रहा है, तो उनका कमज़ोर इम्यून सिस्टम होने की वजह से उनको इन्फेक्शन जल्दी पकड़ लेता है। लेकिन हम कुछ ऐसे टिप्स को अगर फॉलो करेंगे तो ये इन्फेक्शन बच्चों में रोका जा सकता है या कम किया जा सकता है। सबसे पहला है कि आप उन्हें हाइड्रेट रखिए। हाइड्रेट रखने के लिए मैंने जैसे बताया ब्रेस्ट फीडिंग दे सकते हैं। सेकंड, आप जो बच्चों की सराउंडिंग है उनको क्लीन रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा हाइजीन रखिए। बच्चों के बार बार हैंड वॉश करवाइए, बड़ों के भी हैंड वॉश करवाइए। नेक्स्ट, आप जिनके ये इन्फेक्शन हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, उनसे थोड़ा बच्चों को दूर रखिए। बच्चों को कोई स्मोक वाले एरिया में मत लेके जाइए, जिससे बच्चों को थोड़ा सा इन्फेक्शन होने से बचाया जा सकता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो या मेरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। विंटर सीज़न बहुत टफ है सबके लिए, लेकिन अगर आप मेरे टिप्स फॉलो करेंगे तो आपके लिए और आपके बच्चे के लिए बहुत हेल्प करेगा। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वुमेन कम्युनिटी को, वुमेन जो न्यू मॉम है उनको प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू ऑल ऑफ़ यू। बाय बाय।